गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ़ यू। आप देख रहे हैं आसान सॉल्यूशन और आज हम बात करने वाले हैं यूपी ट्रिपल से जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग से संबंधित जो भी आप लोग कमेंट कर रहे थे, जो भी आप लोग की क्वेरी थी, उन सब के निराकरण के बारे में। तो दोस्तों, मेरी आपसे एक विनम्र गुजारिश है कि दोस्तों आप लोग मेरे चैनल को व्यूज़ तो करते हैं, मेरे वीडियो को पसंद करते हैं, लेकिन मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं। दोस्तों, मेरे चैनल के माध्यम से आप लोग को एकदम सत्य सटीक और सही जानकारी दी जाती है ताकि आप लोग इधर उधर परेशान ना हों। तो दोस्तों, आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करिए ताकि सत्य सटीक एवं ऑथेंटिक जानकारी आपको मिलती रहे। आपके हर कमेंट का तुरंत और सही रिप्लाई दिया जाता है। तो दोस्तों, आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद। अब दोस्तों, मैं बात करने वाला हूँ यूपी ट्रिपल से जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग से संबंधित। जैसा कि मैंने एक पहले भी वीडियो बना रखा है और आप लोगों ने उसको बढ़िया तरीके से देखा भी है, लेकिन तमाम कमेंट्स अभी भी आ रहे थे, उनकी कुछ क्वेरीज़ थी। तो आज हम उन्हीं क्वेरीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ कि जब मैंने बताया टाइपिंग के बारे में, तो तमाम लोग कह रहे थे कि जब हम वर्ड टाइप करते हैं तो वर्ड टाइप करते समय अगर हम कुछ गलत लिख देते हैं तो क्या हम गलत लिख रहे हैं ये पता चल पाएगा? तो बिल्कुल। अगर जब भी आप वहाँ पे टाइपिंग करेंगे, अगर आपने कोई लेटर गलत कर दिया, आपने एल की जगह डी बना दिया, कुछ भी गलत आपने कर दिया, तो आपका वो जो वर्ड होगा वो रेड हो जाएगा। सबसे पहली चीज़। उसके बाद आपका दूसरा क्वेश्चन था कि अगर हम वर्ड स्किप कर देंगे तो क्या हमारी टाइपिंग की जो स्पीड होगी उस पर कुछ इफेक्ट पड़ेगा? तो मैं आपको बता दूं, स्पीड के ताल्लुक़ से आपको इंग्लिश टाइपिंग में 150 वर्ड सही टाइप करने हैं। स्किप करिए या ना करिए वो आपकी इच्छा है, बस 150 वर्ड सही टाइप होने चाहिए। आप कितने गलत टाइप करते हैं उससे कोई मतलब नहीं है, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। बस 150 सही वर्ड आपके टाइप होना चाहिए 5 मिनट में। और हिंदी टाइपिंग की बात की जाए तो 125 आपके सही वर्ड टाइप होने चाहिए। तो आप लोग क्या होंगे, टाइपिंग क्वालिफाई होंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि वो हमारा 30 वर्ड पर मिनट और हिंदी में 25 वर्ड पर मिनट के बराबर होता है। तो दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा आप लोगों में कन्फ्यूज़न थी कि अगर हम वर्ड स्किप कर देंगे तो क्या हमारे सही वर्ड्स हैं वो भी कुछ निगेटिव होंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है, आपकी स्पीड में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। आपको केवल 150 सही वर्ड टाइप करना है और इंग्लिश में 150 सही वर्ड और हिंदी में 125 सही वर्ड टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों, बात आती है कीबोर्ड की। जब पहले मैं भी 26 एग्ज़ाम 2016 की टाइपिंग दिया था तो तमाम वीडियो मैंने भी देखे, सब लोगों ने अलग अलग चीज़ें बताई। लेकिन जब मैं वहाँ टाइपिंग देने बैठा तो मैंने देखा कि वो जितनी लोग चीज़ें अलग अलग बता रहे थे कि ये कीबोर्ड यूज़ करो, कोई कह रहा था TVS का यूज़ करो, बाज़ार में इसका रेट पता करिए तो 2500-3000 का उसका कीबोर्ड आता है। अब सब स्टूडेंट के लिए ये परचेज करना संभव नहीं है। बहुत ही चौड़े कीबोर्ड होते हैं। कह रहे थे कि जो आप लोग नॉर्मल कीबोर्ड में टाइपिंग करते हैं वो सही नहीं है। लेकिन दोस्तों, जब मैं वहाँ जाकर टाइपिंग दिया तो मैंने देखा कि जैसे नॉर्मल कीबोर्ड्स में हम टाइपिंग करते हैं वैसे ही वहाँ पे भी होते हैं। तो आप लोग बेझिझक बगैर परेशानी के आप लोग जो भी आपके पास कीबोर्ड है सामान्य सा, उसी पे आप सीखिए और बेहतरीन तरीके से प्रयास करिए, रेगुलर प्रयास करिए, आपको वहाँ भी वैसा ही कीबोर्ड देखने को मिलेगा। अब देखिए, बहुत से लोग क्वेश्चन कर रहे थे हिंदी टाइपिंग के बारे में, तो मैं फिर बता दूं एक बार, हिंदी टाइपिंग आप मंगल भी दे सकते हैं, आप कुर्तिदेव भी दे सकते हैं। जो आपकी दो में से जो भी आपकी इच्छा हो वो आप टाइपिंग चूज़ कर सकते हैं। ऐसा कुछ बात नहीं है कि आपको कुर्तिदेव ही देना पड़े या मंगल ही देना पड़े, जो भी आप चाहें वहाँ चूज करने के लिए ऑप्शन रहेगा। अब देखिए, कुछ लोग कह रहे हैं कि हमने अभी टाइपिंग स्टार्ट की है, अभी हमारी इंग्लिश में जो टाइपिंग है वो 30 वर्ड पर मिनट ही आ रही है, 28 वर्ड पर मिनट आ रही है, 31 वर्ड पर मिनट आ रही है, और हिंदी की टाइपिंग हमने भैया अभी स्टार्ट ही की है। तो मैं आप लोग से बता दूं, आप लोग परेशान मत होइए। सबसे पहली चीज़, एक मेरा अनुमान है, ये एक्सपेक्टेड है, मैं ये आयोग में नहीं हूँ और मैं आपको बता ही चुका हूँ, मेरे चैनल का उद्देश्य केवल सत्य एवं सटीक जानकारी देनी है। तो मैं आप लोग को बेवकूफ़ नहीं बनाऊँगा, मैं एकदम सही बात बता रहा हूँ। ऐसा अनुमान है कि लास्ट जुलाई या अगस्त के मंथ में टाइपिंग हो सकती है, लेकिन ज़रूरी नहीं है। ये आगे के आपके देखते हैं कोरोना का माहौल है, कैसा क्या माहौल रहता है, ये उस पर निर्भर करता है। अगर सब कुछ ठीक ठाक हुआ, लास्ट जून तक कोरोना काफ़ी हद तक कम हो गया, तो लास्ट जुलाई या अगस्त में आपकी टाइपिंग हो जाएगी। अब देखिए,
तमाम लोग क्या कह रहे हैं कि सर हमने तो टाइपिंग अभी स्टार्ट की है। तो मैं आपको बता दूं, आप टाइपिंग अभी स्टार्ट की हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। आप कोई भी जिस भी किताब से आप टाइपिंग चालू किए हैं, पहले आप अपने हाथ सेट करिए। जैसे मैं कुर्ती देव 10 में करता था तो मैं काफ़ी समय तक मेरी स्पीड नहीं आती थी, लेकिन मैं रेगुलर 1.5 से 2 घंटा मैं टाइपिंग प्रैक्टिस करता था। उसके बाद जब मैं वहाँ टाइपिंग देने गया तो मेरी स्पीड 46 वर्ड पर मिनट हुई और इंग्लिश की स्पीड 51 वर्ड पर मिनट हुई। तो जब आप रेगुलर प्रैक्टिस करेंगे तो अपने आप आपकी स्पीड धीरे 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 ग्रो होगी। आप डायरेक्ट, अगर अभी आप नए हैं तो डायरेक्ट आप पैसेज मत लेके बैठ जाइए हिंदी का। आप पहले अपने हाथों को बैठा लिए। आप कैसे आपको रखना है, आप इंग्लिश करते हैं ASDF में करते हैं, लेकिन जब आप कुर्ती देव में अगर आप हिंदी करेंगे तो आपको SDF से चालू करना पड़ेगा उंगली रखना। तो आप पहले उंगली रखना सीखिए, उसके बाद धीरे धीरे पैसेज की तरफ बढ़िए। अब देखिए, अब आप लोग के मन में है कि सर आपने ये तो कह दिया कि आप पहले सीखना चालू करिए, अब आप हम किस में सीखें। तो मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास कोई बुक्स वगैरह है तो आप MS वर्ड में भी शुरुआत कर सकते हैं। अगर नहीं है तो मैं आपको बता दूं, एक टाइपिंग ट्यूटर होता है सोनमा टाइपिंग ट्यूटर होता है। आप चाहें तो उस पर आप हिंदी टाइपिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया ऐप है, बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशन है, फ्री है, कोई इसका कोई चार्ज नहीं लगता। आप चाहें तो उसको डाउनलोड कर लीजिए और अपने लैपटॉप पे, अपने कंप्यूटर पे कीबोर्ड लगाकर आप बेहतर तरीके से उस पर टाइपिंग करिए। ऑनलाइन सॉफ्टवेयर है, आप आराम से टाइपिंग कर सकते हैं। आपको एक बार डाउनलोड होने के बाद नेट की इस्तेमाल की आवश्यकता नहीं रहेगी। अब देखिए, मैंने एक बात बता दी है, फिर बता रहा हूँ। तमाम लोग टाइपिंग के संबंध में कह रहे हैं कि सर कोरोना है, हो सकता क्या अब जो एग्ज़ाम मार्च अप्रैल मई जून में थे वो सब तो अक्टूबर में जा रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं भैया कि ये चुनावी वर्ष है, वो सरकार की मंशा है। अगर सरकार की मंशा हो गई कि नहीं मुझे ये वैकेंसी क्लियर करके लास्ट में नवंबर में दिसंबर में मुझे एक साथ ज्वाइनिंग देनी है, तो वो 2016 की वैकेंसी का इंतज़ार नहीं करेगा, क्योंकि 26 एग्ज़ाम 2016 की अभी टाइपिंग का रिज़ल्ट आना भी बाकी है। हम लोग टाइपिंग दे चुके हैं, टाइपिंग का रिज़ल्ट आना बाकी है। उसके बाद उस इंटरव्यू होगा, फिर इंटरव्यू होने के बाद उस पर फाइनल रिज़ल्ट आएगा, तब जाके ज्वाइनिंग का नंबर आएगा। इस पर केवल हमारी टाइपिंग बची है। अभी देखिए, जूनियर असिस्टेंट जो बैकलॉग वाला था 1 एग्ज़ाम 2017, उस पर भी अभी ज्वाइनिंग नहीं हुई है। तो सरकार की मंशा है कि सारी ज्वाइनिंग एक साथ देने के लिए। तो दोस्तों ये मत सोच के चलिए कि 2016 वाला जब एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा उसके बाद इसकी टाइपिंग होगी, ऐसा नहीं है। अगर ऐसा वो सरकार करने के बैठेगी या आयोग सोचेगा ऐसा, तो फिर तो 2022 में तो टाइपिंग बड़ा मुश्किल है, फिर तो 2023 में ही टाइपिंग होगी। लेकिन ये संभव नहीं है। आपका ये चुनावी वर्ष है, इस साल आपकी वैकेंसी ये वाली क्लियर होगी ही होगी। तो आप लोग बगैर ये सोचे कि टाइपिंग अभी होगी कि बाद में होगी, टाइपिंग वो कभी भी हो, लेकिन आप लोग रेगुलर प्रैक्टिस करिए। जो अभी नए प्रैक्टिस करने वाले हैं वो 2 से ढाई घंटा रेगुलर समय दीजिए। लेकिन मैं आपको फिर बता दूं कि एक बार में आप टाइपिंग करने मत बैठिएगा। शुरुआत में मैंने भी यही गलती की थी, लगातार टाइपिंग करता था तो मेरे हाथों में दर्द चालू हो गया और स्पीड भी धीरे धीरे स्लो होने लग गई। तो आप थोड़ा थोड़ा देर टाइपिंग करके फिर थोड़ा देर इंतज़ार करिए, आराम करिए, फिर टाइपिंग करिए। इकट्ठा टाइपिंग आप मत करिएगा। दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए, अपने दोस्तों पे शेयर करिए और आप लोग मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आप लोग को ऐसी ही सत्य एवं सटीक जानकारी केवल मेरे चैनल के माध्यम से ही मिल सकती है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। धन्यवाद।